आइए जानते हैं कि आखिर मूवी में साउंड इफेक्ट्स बनते कैसे हैं। नंबर 1, अगर आप किसी ज़ॉम्बी को खून चूसते हुए देखना तो समझ जाना कि ये टमाटर के खाने का कमाल है। नंबर 2, आप बिलीव नहीं करोगे कि फिल्मों में हड्डी टूटने की आवाज को सिर्फ ऐसे सब्जी तोड़कर बनाया जाता है। नंबर 3, अब ये देखो, जब स्टार वॉर्स मूवी में लेजर की आवाज निकालनी थी तो मूवी वालों ने कुछ ऐसा जुगाड़ लगाया। नंबर 4, जब कहीं भी मूवीज में घोड़ा दौड़ता हुआ मिल जाए तो समझ जाओ ये सब नारियल के छिलके का कमाल है।